बच्चों बच्चों, अब तुम लोग सभी बड़े हो गए हो। अब तुम लोग अपने अपना घर बनाओ, क्योंकि इस घर में और जगह नहीं है। मैं इस घास फूस का घर बना लेता हूँ। अरे वाह, मेरा घास फूस का घर तो कितना सुंदर लग रहा है। मैं इस लकड़ी से एक घर बना लेता हूँ। अरे वाह, मेरा घर भी तो कितना सुंदर लग रहा है। अब मैं इस ईंटों से एक ऐसा घर बनाऊंगा जिसको देख के सबका होश उड़ जाएगा। लेकिन उससे पहले तुम लोग बताओ, तुम लोग का पैसे चाहिए अपना मम्मी का प्यार? जो लोग मम्मा से प्यार करते हो लोग वीडियो के एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और कमेंट में आई लव मम्मा लिख देना। अरे वाह, मेरा घर तो बन गया। अब इसमें जाके सो